दूसरे विश्व युद्ध के समय ब्रिटिश सैनिकों ने बारूद को एक मरे हुए चूहे के अंदर भर दिया। फिर उस चूहे को जर्मन सेना के बॉयलर रूम के पास फेंक दिया। जब जर्मन सैनिकों ने उस मरे हुए चूहे को देखा तो बिना ज्यादा सोचे समझे उसे आग में डाल दिया। जैसे ही चूहा आग में गया, जोरदार धमाका हो गया जिससे कई जर्मन सैनिक मारे गए। इसी बीच जर्मन सैनिकों ने भी बदला लेने के लिए एक चाल चली। उन्होंने एक मजबूत लोहे का ढांचा बनाया, फिर उस पर बड़ी चालाकी से पेड़ की छाल को चिपका दिया ताकि वह देखने में एकदम असली पेड़ जैसा लगे, जिसमें जर्मन सैनिक छिपकर बैठ के ब्रिटिश सैनिकों पर हमला करते थे। लेकिन ब्रिटिश सैनिक भी जर्मन सैनिकों से कुछ कम नहीं थे। उन्होंने भी जर्मन सैनिकों से बदला लेने के लिए एक प्लान बनाई। उन्होंने एक बंदूक को टाइपराइटर में छुपा दिया और ट्रिगर को टाइपराइटर की 7 नंबर वाले बटन से जोड़ दिया। फिर एक मशहूर जर्मन लेखक की टाइपराइटर को उस टाइपराइटर से बदल दिया। जब वह लेखक एक जर्मन जनरल के सामने बैठा और उसने जैसे ही 7 नंबर बटन दबाया, उसी पल टाइपराइटर के अंदर छुपी हुई बंदूक का ट्रिगर दब गया। एक गोली सीधा जर्मन जनरल को जा लगी और वहीं उसकी मौत हो गई।